हाय, मैं हूँ उमेंद्र चौधरी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल ओमे एंटरप्राइजेज। दोस्तों, आज है हमारे पोल्ट्री फार्म का 17वां दिन। 17वें दिन में सुबह में दिया है हमने इनको सादा पानी और शाम को रेस्पिरोन देंगे। और दाना बच्चे ठीक खा रहे हैं। टेम्परेचर की अब ज़्यादा ज़रूरत है नहीं। टेम्परेचर में दिखाता हूँ दोस्तों, लगभग 95, क्योंकि दिन है, दिन के टाइम ज़्यादा टेम्परेचर हो जाता है। और ये पर्दे थोड़े से नीचे उतारवाने पड़ेंगे, पर्दे थोड़े नीचे करने पड़ेंगे जिससे कि टेम्परेचर कुछ कम हो जाए। अभी दाना भी थोड़ा कम हो गया है, अभी दाना भी लगाना पड़ेगा हमें। बच्चा बहुत अच्छा चल रहा है। आज की मोर्टेलिटी 0 थी। बच्चा खा पी के बड़ा मस्त होके पड़ा हुआ है। तो बस यही आज की बातें थी जो आपको बतानी थी। और बहुत जल्द मैं कड़कनाथ की वीडियो ला रहा हूँ। तो जिन लोगों को कड़कनाथ के बारे में जानकारी लेनी है वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। बहुत ही जल्द मैं ला रहा हूँ कड़कनाथ की वीडियो। इसमें पूरी जानकारी होगी, कड़कनाथ कैसे पाले, कहाँ मिलेगा, उसके मीट के अंदर क्या क्या होता है, क्यों इतना महंगा होता है, उसके बिजनेस से कितना लाभ ले सकते हैं। इस तरह की सभी जानकारी मैं आपको दूंगा। तो दोस्तों, आज के लिए था बस इतना ही। धन्यवाद।